الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون صدق الله مولانا العظيم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. میرے محترم دوستو اور بزرگو اور خاص کر کے علماء کرام جو یہاں پر موجود ہے, اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے, آمین بولتے جائیں, اللہ ہمارے بیٹھنے کو قبول فرمائے, اللہ ہمارے سننے کو قبول فرمائے. میرے پیاروں, یہ جو مہینہ ہے ربیع الآخر, ربیع الثانی کہو یا ربیع الآخر کہو, اس سے پہلے والا جو مہینہ تھا وہ ربیع الاول, وہ جو ربیع الاول مہینہ تھا وہ نبیوں کے نبی کا مہینہ تھا, کیونکہ ربیع الاول ہی میں ہمارے آقا محمد الرسول اللہ بولو صلی اللہ علیہ وسلم کا آنا بھی اور ہمارے نبی کا جان, تو وہ مہینہ نبیوں کے نبی کا مہینہ تھا. اور یہ جو ربیع الاخر مہینہ ہے یہ ولیوں کے ولی یعنی پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا مہینہ. ہم بڑے خوش نصیب ہیں, اس طرف نظر کرے تو نبی نظر آئے, اس طرف نظر کرے تو ولی نظر آئے. اللہ نبی اور ولی کے درمیان میں ہم کو رکھا, اللہ ان دونوں کے صدقے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. میرے پیارو, بہت ضروری بات کرنا, اس وقت جو حالات ہیں ہم دیکھ رہے, کورونا کا معاملہ پھر اپنے زوروں پر آیا, کبھی ڈینگیو کا معاملہ آیا, کبھی چکن گنیا کا معاملہ آیا, یہ معاملے زوروں پر آئے. احمد آباد میں اتنے زوروں پر آیا کہ احمد آباد میں لاک ڈاؤن ہو گیا, انڈیا کے باہر جاؤ تو انگلینڈ میں ہو گیا. مطلب ہے کہ کورونا والا معاملہ خاموش نہیں ہے, اور یہ آسمانی وبا ہے کہ زمینی وبا ہے, اتنا ضرور ہے کہ ہمارا اللہ ہم سے ناراض ہے. بولو ہمارا اللہ ہم سے ناراض ہے. آج ہم کو, آج جو پوائنٹ پر میں آ رہا ہوں, کاش کہ میں اور آپ مل کر سوچے کہ ایک لمبے زمانے سے ہم یہ سوچ رہے ہیں ہمارے اچھے دن کب آئیں گے. بھائی اچھے دن کب آئیں گے؟ 2014 سے تو ہم سن ہی رہے اچھے دن آنے والے, اچھے دن آنے والے, اچھے دن آنے والے. تو اچھے دن کب آئیں گے, آئیں گے یا نہیں آئیں گے؟ چلو میں کسی کے بارے میں کہوں یا میں کہوں کہ اتنے سالوں کے بعد اچھے دن آئیں گے, ہو سکتا میں نے جھوٹ کہا یا آپ کہے تو آپ نے جھوٹ کہا. انسان ہے, جھوٹ بولتا ہے, اپنے اندازے سے بتاتا ہے کہ اچھے دن آئیں گے. لیکن ہم مسلمان کلمہ والے ہیں, بولو ہم مسلمان کلمہ والے ہیں, ہم کو تو اس کا جواب قرآن میں لکھا ہے, اچھے دن کب آئیں گے. آج تک کسی نے سوچا بھائی, آج تک کسی نے سوچا کہ قرآن پاک میں یہ جواب لکھا ہوا ہے اچھے دن کب آئیں گے؟ بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو ایک اور بات بتائی کہ میرے کلمہ والے بندے اور بندی اچھے دن آئیں گے, دنیا میں آئیں گے اور آخرت میں اس سے کئی گنا اچھے دن آئیں گے. یہ کس میں لکھا ہوا ہے؟ قرآن میں. لیکن ایک کنڈیشن ہے, ساتھ میں بولو نا, ایک کنڈیشن, وہ کریں گے تو اچھے دن آئیں گے. بولو وہ کریں گے تو اچھے دن آئیں گے. قرآن پاک میں 14 پارا, کون سا پارا؟ 14 پارا. اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بالکل کھل کر اتنے پیارے انداز میں فرمایا, او میرے کلمہ والے بندے اور بندیاں, تمہارے بہت اچھے دن آئیں گے, بس ایک کام کرنا. اور پھر اللہ فرماتا, یہ کام کرو گے دنیا میں تو اچھے دن آئیں گے, آخرت میں اس سے کئی گنا زیادہ اچھے دن آئیں گے. یہ کون سے پارے میں؟ 14 پارے میں. کاش کہ آپ لوگ بھی قرآن پاک کو گھر جائے اور دیکھے. اللہ نے فرمایا, من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاتا طیبا ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے, کوئی بھی میرا بندہ ہوگا یا بندی ہوگی, پہلے کلمہ ہوگا, بولو لا الہ,
यहां तक तो हम बराबर है, कोई भी बंदा होगा कोई भी बंदी होगी, और कलमा बोलो साथ में बोलो ना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन अल्लाह फरमाते मन आमिला सालिहा, ये सब के साथ अच्छे आमाल होने चाहिए। कैसे आमाल होने चाहिए? अच्छे आमाल होने। और अल्लाह ने कितने प्यार से ये उलमा किराम मौना सिराज मौना हुज़ैफ़ा वगैरह बैठे हैं, इनको मालूम है कि अल्लाह का जो अंदाज अरबी ग्रामर जो है, फल नुह यन्नहु लाम ताकीद बा नून ताकीद सकीला, जिसका मतलब है जरूर भी जरूर, यानी अल्लाह कहते हैं बहुत ही जरूरी है कि मैं इसके अच्छे दिन लेकर आऊंगा, और अच्छे दिन सिर्फ दुनिया में नहीं लाऊंगा, वलनजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसन, अल्लाह फरमाते आखिरत में इससे कई गुना अच्छी जन्नत अता करूंगा। तो मेरे प्यारो, हमको तो किसी का इंतजार ही नहीं करना, हमारे कुरान में लिखा है कि अच्छे दिन लाना हो, और अच्छे दिन का मतलब क्या है कि आदमी को सुकून मिले। आज सुकून नहीं है? अरे बोलो, आज सुकून? हाँ, अभी मैं चलो कारी अहमद अली, हाँ कितने लोग कहते कारी अहमद अली आए, कारी अहमद अली आए, किसी के बाजू में बैठ के खांसना शुरू करूँ अभी मैं, धीरे से या तो वो उठेगा या मेरे को उठाएगा, क्यों? कोरोना हो जाएगा भाई, कोरोना हो जाएगा। एक डर लगा हुआ है हमको, डर लगा, अब जब से अहमदाबाद की हमने खबर सुनी, अभी बड़ौदा की खबर सुन रहे हैं, अल्लाह ना करे हमारे सूरत में, दुआ करो अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए। लेकिन ये कोरोना एक जान का वबाल जैसे हमारे ऊपर है, और एक अजीब बात हमारा क्या है मालूम है, कोई मर जाता है ना, कोई मर जाता, वो डॉक्टर ने मारा होगा, वो इंजेक्शन ने मारा होगा, वो वेंटिलेटर ने मारा होगा, वो ऑक्सीजन ऐसा लगा तो मरा होगा। मेरे प्यारो, हम कलमा वाले ऐसी बात करें? हमारा तो यकीन है कि मौत और ज़िंदगी की ठेकेदारी सिर्फ अल्लाह के पास है। अल्लाह मारने पर आए कोई रोक नहीं सकता, और वो रोक दे तो कोई मार नहीं सकता। अल्लाह फरमाता तेरे पास क्या है, अल्लाह हमको पूछता तेरे पास क्या है, ए मेरा बंदा तू हंसने वाला हो तो अल्लाह का मोहताज, रोने वाला हो तो अल्लाह का मोहताज, अमीर बनने वाला हो तो अल्लाह का मोहताज, गरीब बनने वाला हो तो अल्लाह का मोहताज। तो अल्लाह फरमाता जिंदगी और मौत जो इतनी बड़ी चीज़ है, वो करने वाला कौन? बोलो बोलो, करने वाला कौन? अल्लाह। अल्लाह ने फरमाया وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا। अल्लाह तबारक व ताला फरमाते पूरा मजमा बोले, हंसाने वाला कौन? अल्लाह ही। रुलाने वाला कौन? अल्लाह ही। जिंदगी देने वाला कौन? अल्लाह ही। मौत देने वाला कौन? तो मेरे प्यारो, अच्छे दिन, अच्छे दिन बोलो इंशाल्लाह आएंगे नहीं है? अरे बोलो, हमारे अच्छे दिन है। कलमे वाले का हर दिन अच्छा है, बस काम वो करे जो अल्लाह ने फरमाया, अच्छे अमल करे। और अच्छे अमल के बारे में तफसीर में लिखा, अच्छे अमल किसको कहते? अच्छे अमल वो है जो हमारे नबी ने करने को कहा वो करना, और नबी ने जिससे रुकने को कहा रुकना, इससे बढ़कर कोई अच्छा अमल नहीं होगा। बोलो, इससे बढ़कर कोई अच्छा अमल नहीं होगा। तो कौन कौन तैयार है? अच्छे अमल करेंगे इंशाल्लाह, क्योंकि मुझे पॉइंट पर आना है। सब करेंगे ना, अच्छे अमल करेंगे इंशाल्लाह, अल्लाह हमको अच्छी जिंदगी देगा, बोलो इंशाल्लाह। अच्छा माल और दौलत से भी अल्लाह नवाजेगा, बोलो इंशाल्लाह। अल्लाह तंदुरुस्ती और लंबी उम्र से भी नवाजेगा, बोलो इंशाल्लाह। लेकिन शर्त यह है कि अल्लाह ने जो कंडीशन बताई, अच्छे अमल वो करना। और अच्छे अमल में सबसे पहला अमल, बोलो सबसे पहला अमल, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कहे वो करना, जिसे मना करे उसे। और ये कब होगा? जब हमको नबी से मोहब्बत हो। और अल्लाह की कसम, नबी से मोहब्बत हो ना, साथ में बोलो अल्लाह नामुमकिन को भी मुमकिन बना दे। मोहब्बत करे तो सही, लेकिन हमारे इतने सारे हालात आए, भले हमारे हिंदुस्तान में कोरोना कम नहीं हुए, हमारे हिंदुस्तान में कोरोना, हमारे हिंदुस्तान में डेंगू, हमारे हिंदुस्तान में चिकनगुनिया, कभी आसमान से पानी आया तो बाढ़ आ गई, सैलाब आ गया, हज़ारों हज़ारों लोगों का फर्नीचर पानी में बह गया, कभी पानी नहीं आया तो गर्मी आ गई, अभी ठंड का मौसम आ गया, कभी टिड्डी का अजाब आया, और अभी 15 दिन पहले तो हमारी ज़मीन पर जलजला आया, भूकंप आया। ये सब होने के बाद भी हमारा अच्छा अमल कौन सा? बल्कि एक अमल हम लोग करते हैं ना, कभी कभी मौना सिराज यहाँ बैठे अल्लाह के वली, एक अमल हम लोग करते हैं ना, ऐसा डर लगता है ये मौत के वक्त कलमा भी हमको नहीं देगा। और वो कौन सा अमल है मालूम? हमारा मोबाइल, हमारा ये, हमारे जवान रात को 2-2 बजे तक, 3-3 बजे तक मोबाइल पर, 2-2 बजे तक हमारा जीना होता है मोबाइल में,
चोरी करते हैं, मोबाइल में जुआ खेला जाता है, मोबाइल में गलत सोशल मीडिया पे अफवाह फैलाई जाती है, तो मोबाइल में गलत स्नैपचैटिंग होता, तो मोबाइल में हमारा व्हाट्सएप गंदा होता, हमारा स्टेटस गंदा होता, हमारा फेसबुक गंदा होता, हमारा मोबाइल में पबजी खेला जाता। बल्कि मेरे प्यारों, जुमा का दिन है, अल्लाह के घर में खड़ा हूँ, अल्लाह की कसम, बहुत से घरों में मियाँ बीवी में तलाक हुई, उसकी वजह कितना कोई समझने को तैयार नहीं है, बड़ा भी नहीं, बुड्ढे बुड्ढे मोबाइल पर बिजी है, जवान जवान मोबाइल पर बिजी है, बच्चों को देखो तो आईपैड खेला जाता है। अभी चूंकि लॉकडाउन है, स्कूल बंद हो गई, मदरसे बंद हो गए, तो मोबाइल पर आया, लॉकडाउन पर आया। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। मेरे प्यारों, मैं आज शेख अब्दुल कादिर जिलानी का एक वाकया सुनाऊं, अभी बात आ गई तो भाई सुनाऊं, आपको सुनाऊं ताकि आपको पता चले कि माँ कैसी थी और बेटा कैसा था। बोलो सुभान अल्लाह। आप सबको ताज्जुब होगा, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का मैं वो वाकया बताता हूँ जब उनकी उम्र थी 10 साल। साथ में बोलो ना, उम्र कितनी थी? अच्छा 10 साल। और एक छोटे से गांव में रहते थे, हमारी तरह ऐसा शहर नहीं था कि चलना फिरना, एक छोटा सा उस जमाने का गांव, और गांव का नाम भी जीलान। बोलो गांव का नाम जीलान, इसीलिए कहा जाता है शेख अब्दुल कादिर जीलानी। वो गांव की तरफ निस्बत करते हुए छोटे से गांव में रहते थे, जीलान गांव में रहते थे, उम्र 10 साल की थी। अब जीलान के लोग हज की तैयारी कर रहे, अल्लाह हम सबको भी नसीब फरमाए। किसकी तैयारी हो रही है? हज की तैयारी हो रही है। और शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की उम्र 10 साल की, वो उनका घर है, छोटा सा घर है, मिट्टी का बना हुआ, ऊपर छत है, वो छत के ऊपर गए और छत के ऊपर जाकर देखा सारे जिलान के बहुत सारे लोग, मर्द औरतें बच्चे सब हज की तैयारी कर रहे। वो आज के ज़माने की तरह इनोवा ने गाड़ियाँ तो होती नहीं थी, किसी के पास घोड़ा है तो किसी के पास गधा है तो किसी के पास खच्चर है तो किसी के पास ऊँट है, यानी पूरा महल्ला भरा हुआ है जानवरों से, ऊंटों से, गधों से, खच्चरों से, घोड़ों से, और उनके ऊपर उनका कपड़ा बर्तन सामान रखा हुआ, और एक अफरा तफरी बची हुई है कि चलो भाई तैयारी करो तैयारी करो, अभी इतने घंटे में हमको निकलना। और शेख अब्दुल कादिर जिलानी कहाँ पर है? छत पर है, और वहाँ खड़े खड़े रो रहे। क्यों रो रहे? कि एक काफिला हज को जा रहा है और हम लोग हज को, तो इनके अब 10 साल का बच्चा और वो गांव का माहौल, इनको ऐसा कि सब हज को जा रहे तो मैं क्यों हज को नहीं जा रहा, मेरी अम्मा क्यों हज को नहीं जा रही। वो अपने छत से उतरे, नीचे सीधे अपनी माँ के पास आए और माँ को कहते, माँ ओ माँ, माँ ओ हज को जाना, माँ माँ हज को जाना। अब माँ बेवा औरत है, माँ का नाम है फातिमा। बोलो माँ का नाम है फातिमा, सैयदा फातिमा माँ का नाम है। तो माँ बेवा औरत है और शेख अब्दुल कादिर जिलानी यतीम थे और माँ बेवा थी, तो वो कपड़े सी रही थी। वो कपड़े सीना भी उस ज़माने में बड़ी बड़ी सुई होती थी और उससे कपड़े को सिया जाता था, आज के ज़माने की तरह मशीन तो होता नहीं था। वो माँ कपड़े सी रही है, पेशानी से पसीना बह रहा है और शेख अब्दुल कादिर जिलानी, बोलो उम्र कितनी है? 10 साल। वो आकर, अम्मा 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 हज को जाना, तो माँ को थोड़ा गुस्सा आ गया, माँ को गुस्सा आया और माँ ने गुस्से में कहा, क्या हज की बात करते हो अपने बेटे को, का क्या हज की बात करते हो, हमारे पास पैसा है, हमारे पास एक वक्त की रोटी है तो दूसरे वक्त की रोटी नहीं, और ये तुम्हारी माँ कपड़े सी सी कर अपनी उंगलियों पर वरम आ गया है, जाओ पढ़ाई करो पढ़ाई करो, ये उम्र में हज में जाने का नहीं पढ़ाई करने का। कितने साल के बच्चे को डांटा माँ ने? मेरे दोस्त, आज का 10 साल का बेटा तो हो क्या तूफान करता है। वो शेख अब्दुल कादिर जिलानी 10 साल गए, कोने में गए और वहाँ जाके पढ़ाई शुरू कर दी। बोलो पढ़ाई शुरू कर दी, रोते भी गए, पढ़ाई शुरू कर दी। थोड़ी देर के बाद खुद ये 10 साल के बच्चे देखते कि ना अब मेरी अम्मी का मूड सही हो गया, तो धीरे से आते और आकर कहते, अम्मा मेरे को माफ़ कर देना ना, माँ माँ मेरे को माफ़ कर देना, कितनी बड़ी बात है, माँ मेरे को माफ़। अब माँ की ममता तो माँ की ममता होती है, माँ ने ऐसे गले लगाया और कहा, बेटा तुम कैसे हज की बात करते हो, बेटा सुनना, जवाब सुनना जो किताबों में लिखा। शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते, माँ मैं कोई घूमने थोड़ी जाना चाहता, मैं वहाँ पर खाने पीने थोड़ी जाना चाहता, माँ मेरे को तो एक बार अपनी आँखों से काबे को देखना है। बोलो सुभान अल्लाह। और फिर जो जो उनको याद था, कहा, माँ हमने पढ़ा है काबे को भी देखना है, काबे के साथ मुल्तज़म है, काबे के साथ मीज़ाबे रहमत है, काबे के साथ हजर अस्वद है, वो सब देखना है, तवाफ करना है। करते करते शेख अब्दुल कादिर जिलानी 10 साल की उम्र का, अम्मा मदीने जाके नाना जान की भी तो मुलाकात करना है, कौन? हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह। माँ की ममता जोश में, और जब बेटे ने ऐसा कहा तो खूब गले लगकर रोई, कहा, बेटा हमारे पास नहीं और हम पर हज फर्ज भी नहीं है, हमारे पास बराबर खाने पीने का इंतज़ाम नहीं है, हम पर हज फर्ज नहीं है। माँ ने बहुत देर तक बेटे को समझाया। शेख अब्दुल कादिर जिलानी उम्र कितनी?
क्या था? मानो माँ एक काम करूँ माँ, क्योंकि तुमने कहा पढ़ाई करो, मैं पढ़ाई करने बैठ गया, एक काम करूँ? कहा क्या? कहा थोड़ी देर के लिए छत पर वापस जाऊँ, क्योंकि मुझे मैं हज को तो नहीं जा सकता, हज में जो जा रहे हैं उनको देख तो सकता हूँ मैं, कम से कम ये तो करूँ कि मैं ऊपर जाके देखूँ तो सही कि लोग हज में जा रहे हैं। माँ ने कहा जाओ जाओ बेटा छत पे जाओ। अरे शेख अब्दुल कादिर जिलानी इतने खुश हो गए जैसे नहीं खुद हज में जा रहे हो, और जैसे छत पर गए और सब लोगों को देखा तो इशारा इशारा करके कहे और जाते हो ना मेरे नबी को सलाम कह देना, अरे आराम से काबे को देख लेना, हजर अस्वद को चूम लेना, मुल्तजम से चिमट जाना, मिजाब रहमत के पास बैठ जाना। अब इनकी आवाज़ कहाँ जाती होगी नहीं जाती होगी अल्लाह बेहतर जाने, मगर 10 साल के बच्चे थे, हाथ उठा उठा कर कहने लगे। इतने में तो सामने आवाज आई कि चलो अपने काफले रवाना करो, और एक आवाज आई बोलो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हमद वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। ओ सब के सब जाने लगे शेख अब्दुल कादिर जिलानी की आंखों से ऐसे एक छोटा सा नन्ना मुन्ना बच्चा जिसके आंखों में मोटे मोटे आंसू है और देखते जा रहे, वो जा रहे जोर जोर से कहते मेरा सलाम कहना मेरा सलाम कहना। और काफला गया और वो सड़क तो पक्की नहीं थी इसलिए घर दो गुबार उड़ रहा था, हमारे यहाँ तो सड़क पक्की होती है, वो तो पूरा रेती वाली सड़क थी। अब सारे जानवर जब दौड़े जा रहे, ऊंट भी जा रहे, खच्चर भी जा रहे, गधे भी जा रहे, घोड़े भी जा रहे, तो गर्द गुबार मिट्टी उड़ रही है और आंखों से आंसू है, पूरा बदन गर्द गुबार से भरा है और आंखों में आंसू है, आंखें बंद हो गई है और आंसू टपकते जा रहे है, गर्द गुबार है और हाथ अभी भी ऊपर है। और वो काफला रवाना हो गया, बोला काफला आंखों से ओझल हो गया, काफला आंखों से ओझल हो गया, कुछ भी नजर नहीं आए। तो शेख अब्दुल जिलानी ने अपने दोनों हाथों को रखा और फूट फूट के रोने लगे, अल्लाह तूने हमको भी माल दिया होता, अल्लाह तूने हमको भी माल दिया होता, हम भी काबा गए होते। इतना कहा और रो रहे थे, किसी ने कंधे पर हाथ रखा। अरे 10 साल की उम्र का वाक्य बताओ, किसी ने कंधे पर हाथ रखा तो यूं पीछे मुड़े, पीछे मुड़े तो माँ है, अरे पीछे मुड़े तो माँ है, और माँ ने बड़े जलाल में कहा बेटा क्यों रोते हो, क्यों रोते हो, जरा सामने देखो, आंखें खोलो सामने देखो। शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते मेरे अल्लाह की कसम मैंने आंखों को खोला, काबा मुझे सामने नजर आ गया, काबा मुझे सामने नजर आया। और माँ ने कहा बेटा बेटा तुम अल्लाह रसूल से मोहब्बत करते हो, माँ की फरमा बरदारी करते हो, तुम काबे को न देख सके, अल्लाह ने काबे को तुम्हारे दीदार के वास्ते भेज दिया। कितनी देर तक शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते घंटों तक मैंने काबे का नजारा किया। मेरे प्यारों कितने साल का, अरे ये हम सब ये माशाल्लाह जवान जवान घोड़े कितने साल के, हमारा मोबाइल पबजी, मोबाइल पे गेम खेलना, हाँ हाँ मेरे प्यारों ईशा की नमाज नहीं पढ़ी। नूर भाई आप बैठे माशाल्लाह, मैं आपको बताऊं क्या हुआ भाई इसको, हाँ ईशा की नमाज नहीं पढ़ी। क्यों नहीं पढ़ी? आईपीएल चलता था, आईपीएल चलता था, ईशा की से चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए। जब अल्लाह नाराज है, आसमान से मौत के फैसले थोड़े थोड़े दिनों में आ रहे हैं, आसमान का तेवर बदला हुआ है, जमीन का तेवर बदला हुआ है, और ये नालायक कमबख्त, हाँ मैं मुंबई, मैं कलकत्ता, मैं बेंगलोर, और ईशा की नमाज हमारा बाप पढ़ेगा, कौन पढ़ेगा ईशा की नमाज? अफसोस है, फजाइल आमाल में आपने रिवायत पढ़ी है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाते, अरे हमारे नबी खुद फरमाते कि मेरा जी चाहता है कि जो ईशा की नमाज न पढ़े उनके घरों में आग लगा दो। तो आईपीएल में हमने घरों में आग नहीं लगाई? अरे जरा तो हमको नबी से मोहब्बत होवे, जरा तो हमको नबी से मोहब्बत होवे। और मैं अभी फिर कह रहा हूं, अगर नबी से मोहब्बत होवे ना, अल्लाह नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। बोलो सुभान अल्लाह बोलो। और एक वाकया सुनो, अरे हमको नबी से मोहब्बत कैसे, नबी से हमको कैसी मोहब्बत, मेरे को बताओ ना नबी से कैसी मोहब्बत, मोबाइल में हर गुनाह करना। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मुस्लिम मन सलीम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही वल मुहाजिर मन हजरा मा नहा अल्लाहु अन हाजा लफ्जुल बुखारी। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुसलमान वो होता है जिसकी जबान और हाथ से किसी को तकलीफ
और हमारा हाथ ठक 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 जो चलता है कितनों को तकलीफ पहुंचाता है। और सहाबा किराम ने पूछा था, सहाबा किराम ने पूछा था कि वो ज़माने में मक्के से मदीना हिजरत की बहुत सवाब मिला, अल्लाह ने सबको जन्नती बना दिया। अरे बोलो अल्लाह ने सबको जन्नती। कुरान में फरमाया अल्लज़ीना आमनु वहाजरु वजाहदु फी सबीलिल्लाह अअज़मु दरजतन इंदल्लाह वउलाइका हुमुल फाइज़ून। अल्लाह ने फरमाया जिन्होंने मक्के से मदीना हिजरत की, घर बार को छोड़ा, वो सब के सब जन्नती हो गए। सहाबा किराम ने बाद में पूछा अभी तो हिजरत नहीं है, अभी तो मक्का से मदीना जाना नहीं, अब जन्नत कैसे मिलेगी? फरमाया अल मुहाजिर मन हजर अमाना अल्लाह वानु, आज भी मुहाजिर है, हिजरत का सवाब मिलेगा। गुना सामने हो तो गुना को छोड़ देना, इससे बढ़कर हिजरत वाला कोई नहीं होगा। और हमारे यहां गुना, ये देखो चेहरे पे दाढ़ी नहीं है, नबी से मोहब्बत। अभी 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 ये महीना, हाँ बड़ा धूमधाम वाला महीना, बोलो ना गौस पाक का दामन पकड़ा कौन के छोड़ने की बात कर रहा है। मैं आपको एक बात बताने जा रहा हूं और मेरा दिल चाहता है कि वो बात बताऊं ताकि पता चले कि नबी की मोहब्बत में खुशी खुशी है। ये रोना धोना नबी की मोहब्बत में नहीं हुआ करता। मदीने पाक से बहुत दूर, बोलो ना मदीने पाक से बहुत, एक छोटा सा गांव, बोले एक छोटा सा गांव है, मियाँ बीवी और बच्चे रहते हैं और घर में खाने के लाले पड़े। लेकिन उस ज़माने की औरत भी कैसी अल्लाह की वलिया होगी। वो औरत क्या कहती मालूम, अपने शोहर को कहती देखो हम गांव में हैं, डेढ़ दिन हो गया हमने खाना पानी दाना पानी कुछ हुआ नहीं है, आप मदीना जाओ और मदीने जाकर हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहो ना कुछ हमारे खाने पीने का इंतज़ाम कर दे। लेकिन वो औरत कितनी बड़ी अल्लाह की वलिया, कहती है आप यहाँ से गांव से निकलोगे मदीना जाओगे, हमारे पास सवारी नहीं है, आप चलते चलते जाओगे तो कोई किसी से कुछ नहीं मांगना, मांगना नहीं क्योंकि मांगना अच्छा नहीं लगता, मांगना हो तो डायरेक्ट मदीना जाओ हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मांगना, बाकी किसी से बोलो ना बाकी किसी से कुछ मांगना। शोहर चलते हैं ताकि डेढ़ दिन से खाना नहीं, यहाँ गांव में कोई इंतज़ाम भी नहीं, कोई नौकरी भी नहीं। अब वो चले चले चिलचिलाती गर्मी में चले किनके पास पहुँचे, मदीने में, बोलो हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह। बड़ी हिम्मत करके हमारे नबी के पास गए, जाकर कहा अल्लाह के रसूल मैं मेरी बीवी मेरे बच्चे आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं, डेढ़ दिन हो गया हमारे घर में खाने को कुछ नहीं। अल्लाह के रसूल मेरी बीवी ने मना किया कि किसी से कुछ नहीं मांगना, वरना रास्ते में मैं किसी से कुछ मांगता तो कुछ मिल जाता, लेकिन कहा कि आपके पास आना। तो हमारे नबी ने फरमाया लैसा इंदी शई, मेरे पास कुछ नहीं, मेरे पास कुछ नहीं। कहा अल्लाह के रसूल बहुत दूर से आया हूँ, कुछ तो दे देते अल्लाह के रसूल, बहुत दूर से आया हूँ और जब मैं वापस जाऊँगा तो वो मेरी बीवी और मेरे मासूम बच्चे इंतज़ार करते होंगे, और वो कब से इंतज़ार कर रहे होंगे कि अब्बा आएंगे, बीवी सोच रही शोहर आएंगे, वो मासूम बच्चे सोचते अब्बा आएंगे और मोहम्मद अरबी के पास से आएंगे तो कुछ नहीं तो कुछ लेकर आएंगे। तो हमारे नबी ने फौरन घर में आवाज़ दी, आयशा, पर्दे के पीछे आयशा थी, फरमाया आयशा घर में कुछ है? तो हज़रत आयशा ने वहाँ से फरमाया लैसा इंदी शई, नहीं मेरे पास भी कुछ नहीं, अगर होता तो हम ही खाए लिए होते। हमारे नबी के आँखों में आंसू थे, वो तो रो ही रहे थे, हमारे नबी के आँखों में आंसू थे। पूछा कितने दिन हो गए, कितने दिन हो गए तुमने खाना नहीं खाया? कहा डेढ़ दिन हो गए। हमारे नबी के आँखों में आंसू थे, मेरी तीसरी सुबह है मैंने भी कुछ खाना नहीं खाया है। वो सहाबी रोने लगे रोने लगे। कहा अल्लाह के रसूल चला जाऊँ? कहा यहाँ कुछ नहीं है, जाओ जब आएगा तुम आओगे इंतज़ाम हो जाएगा। अल्लाह के रसूल कुछ तो दे देते। हमारे नबी ने फिर आवाज़ दी आयशा कुछ है? तो हज़रत आयशा ने पर्दे के नीचे से खजूर की गुठली भेजी। क्या भेजी? अरे बोलो खजूर नहीं भेजा, क्या भेजा? खजूर की। हाँ इस वक्त घर में गुठली के सिवा कुछ नहीं है। हमारे नबी ने वो गुठली निकाल, लो लेकर जाओ। क्या दे रहे बोलो? नहीं साथ में बोलो ना, क्या दे रहे? खजूर की गुठली। हम अगर होते हमको कोई देवे तो हमारा तो हाल ऐसा है, किसी के पास अगर पैसा मांगने के लिए गया, भाई 50,000 मांगने के लिए गया, उसने 5,000 दिया, तो कहा रख दे भिखारी तेरे को 10,000 में ला के दे दूंगा। हमारा ऐसा हाल है। और गुठली थी और वो खुद कह भी रहे अल्लाह के रसूल को, अल्लाह के रसूल ये गुठली भाई वो खजूर है, चलो बहुत बड़ी खजूर होगी तो चलो बड़ी गुठली होगी, लेकिन गुठली तो गुठली है। कहा अल्लाह के रसूल ये, अल्लाह के रसूल ने फरमाया उस जात की कसम जिसके कब्जे में मोहम्मद की जान, इस वक्त घर में कुछ नहीं है, जो है वो क्या है? गुठली लेकर जाओ।
वो साहबी लेकर आए, वो चलते चलते चिलचिलाते, गर्मी में शाम का वक्त हो गया, जब वो अपने घर, वहाँ कुछ मोबाइल वगैरह का सिस्टम नहीं था, बस बच्चों को ऐसा लगा कि किसी के चलने की आवाज़ आ रही है, वो अब्बा आए होंगे, अब्बा आए होंगे, वो बीवी दरवाजे पर आ गए कि मेरे शोहर आए होंगे। अब ये क्या बताते कि मैं खजूर की गुठली लेकर आया, ये सीधे घर में आए, अस्सलाम वालेकुम, वो बीवी कहती आप कुछ लेकर आए, बच्चे कहते आप कुछ लेकर आए, कुछ नहीं कहा, सीधे अपने कमरे की तरफ, जो छोटा मोटा कमरा होगा वहाँ जाके यूँ बैठ गए और धीरे से कहा बीवी को बच्चों को सुला दे, हम भी सो जाते हैं। कुछ भी नहीं मिला बच्चों को, खैर वो बीवी ने बच्चों को बोलो सुला दिया, ये भी ऐसा थके थके ऐसे ही बैठे थे। बीवी करीब आई, कहा कि अल्लाह के रसूल ने कुछ नहीं दिया, कुछ भी नहीं दिया, तो निकाला खजूर की गुठली, कहा ये दिया है। बीवी ने कहा अच्छा ये दिया, खजूर की गुठली को ले लिया। थोड़ी देर में शोहर भी सो गए, बोलो शोहर भी, अब घर में बचा कौन है जागने में, बीवी। और बीवी बार बार सोचे, हम नबी से मोहब्बत करने वाले, हम कलमे वाले, हम ईमान वाले, हमारे नबी ने खजूर की गुठली दी है, इसमें कोई ना कोई राज होगा। थोड़ी देर में उस बीवी ने खजूर की गुठली को अपने मुंह में रखा, मुंह में रखा, अल्लाह की कसम पूरा मुंह ठंडे पानी से भर गया, बोलो सुभान अल्लाह। यानी पानी तो पिया होगा लेकिन ऐसा पानी, तो बीवी ने जल्दी से गुठली को बाहर निकाला क्योंकि पानी बाहर आ रहा था, इतना पानी भरा और फिर दोबारा गुठली को रखा, कह दो सुभान अल्लाह, अब पूरा मुंह दूध से भर गया, बोलो सुभान अल्लाह। फिर गुठली को निकाला, तीसरी मर्तबा रखा, पूरा मुंह शरबत से भर गया, बोलो सुभान अल्लाह। चौथी मर्तबा फिर गुठली को रखा, अब पूरा मुंह शहद से भर गया। मतलब है कि ये सारी चीजें बीवी ने या किसी भी औरत ने या हमने, भाई पानी आया पहले मर्तबा में, दूसरी मर्तबा में दूध आया, तीसरी मर्तबा में शरबत आया, चौथी मर्तबा में शहद आया, ये तो पिया होगा, लेकिन वो बीवी अपने दिल में कहती है अल्लाह की कसम मेरे नबी की मोहब्बत तो देखे कि चारों चीजें कई मर्तबा पी है, मगर आज जिस अंदाज में और जिस टेस्ट में पिया ऐसा तो कभी नहीं पिया। अब वो करे तो क्या करे, बार बार मुंह में डाले और ये दूध आ रहा है, पानी आ रहा है, शरबत आ रहा है, पेट भर रहा है, इतना पेट भर गया, फरमाती लम अजिज मसलका, अब तो अंदर जाने की जगह भी नहीं। अब वो क्या करती, शोहर को उठाती, उठो खाना आ गया घर में। तो शोहर उठ के बोले क्या, बोले आप तो बहुत कुछ लेकर आए। तो शोहर कहने लगे क्यों मजाक करती हो, नींद में से उठाकर एक गुठली लेकर आया हूँ। कहा गुठली मुंह में तो रखे। अब जैसे शोहर ने मुंह में गुठली रखा तो वहाँ पर भी वही मामला, कभी ठंडा पानी बोलो सुभान अल्लाह, कभी दूध बोलो सुभान अल्लाह, कभी शरबत बोलो सुभान अल्लाह, कभी शहद बोलो सुभान अल्लाह, और बीवी बार बार कहती थी ले लो। और आखिर में शोहर ने कहा अब मासूम मासूम बच्चों को उठा लो, उनको नींद से उठाकर खिला दो। बच्चों ने भी खाया, सबका पेट, बोलो कैसी प्यारी रात होगी, बोलो। अब शोहर क्या कहते हैं मालूम है, गुठली को संभाल के रख दे, कल काम आएगी। भाई अभी तो पेट भर गया लेकिन कल तो भूख लगेगी, काम आएगी। वो बीवी ने उसको संभाल कर एक जगह रख दिया, सो गए, तहज्जुद में सब उठ गए, फजर की नमाज हो गई। फजर की नमाज के बाद वो शोहर कहते हैं लाओ ना गुठली लाओ, फिर एक मर्तबा देखे। वो बीवी दौड़ते दौड़ते गई और दौड़ते दौड़ते वापस आई और कहा या अल्लाह अजब, वो गुठली नहीं, वो गुठली कहाँ गई। कहा गुठली नहीं है, वो कोई सोने का टुकड़ा बन गया है कि मैंने कमरा खोला, पूरा कमरा उस टुकड़े की वजह से चमकता शुरू हो गया, वो सोने का टुकड़ा। अब शोहर भी दौड़े, बच्चे भी दौड़े, सबने देखा वो गुठली नहीं है, वो इतना सा सोने का टुकड़ा है मगर पूरे कमरे को चमकाता है, कपड़ों को चमकाता है। तो शोहर कहते अब क्या करें, इसको बेच ले भाई, तो हमारा खाना पीना बरसों का हो जाएगा। तो बीवी ने जवाब दिया क्यों बेचे, आप क्या लेकर आए थे, बोलो क्या लेकर आए थे। ये क्या है, सोने का टुकड़ा, इसका मतलब ये अमानत है अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और अमानत वहीं पहुंचा देना चाहिए। शोहर ने कहा लेकिन उन्होंने तो हमको मालिक बना दिया था, मालिक बनाया था, वो गुठली के मालिक थे, सोने के टुकड़े के मालिक नहीं थे। अमानत ये है कि अल्लाह के रसूल को ये पहुंचा दिया जाए। वो शोहर को समझाया गया, वो शोहर गए, अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां दरवाजे पर खड़े, ये चलते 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 चिलचिलाती गर्मी में आए, अल्लाह के रसूल सामने खड़े, ये आकर कहते अल्लाह के रसूल वो खजूर की गुठली वो सोने का टुकड़ा बन गया, मैं आ रहा हूं अल्लाह के रसूल। अल्लाह के रसूल ने जब वो करीब आए फरमाया कुछ बताने की जरूरत नहीं, तुम्हारे बताने से पहले मुझे मेरे अल्लाह ने सब कुछ बता दिया है, तुम्हारे बताने से पहले मुझे अल्लाह ने सब कुछ। और फिर हमारे नबी ने फरमाया वो रात को गुठली में से क्या क्या आया, बोलो ना क्या क्या आया। नंबर एक, अरे आप लोग बोलो ना भाई, नंबर एक पानी, नंबर दो दूध, नंबर तीन शरबत, नंबर चार
तो इन्होंने कहा अल्लाह के रसूल चार चार चीज़ें आई। हमारे नबी ने मुस्कुरा कर फरमाया वो गुठली में से नहीं आया, अल्लाह ने जन्नत की नहरों से उसको जारी कर दिया था। और कुरान में चारों का जिक्र है, चारों का कुरान करीम में जिक्र है। सबसे पहले पानी का, फीहा अनहारुम मिन माइन गैर आसिन, पानी। फिर दूध का, वा अनहारुम मिन लबनिन लम यतगैर तामुहु, फिर शरबत का, शराब कहो शरबत कहो, वा अनहारुम मिन खम्र लज्जतिन लिश्शारिबीन, और शहद का, वा अनहारुम मिन आसलिन मुसफ़ा। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो गुठली नहीं, वो चारों के चार जन्नत की नहरों से आया है। वो सहाबी इतने खुश हो गए, लेकिन कहा अल्लाह के रसूल अभी तो वो सोने का टुकड़ा बन गया। हमारे नबी ने फरमाया बन गया, तुम्हारी नस्लें नस्लें खाती रहेगी मगर ये ख़त्म नहीं होगा, जाओ अपने घर चले जाओ। तो बड़े खुश हो गए, कहा अल्लाह के रसूल लेकर जाओ, क्योंकि बीवी ने कहा था दे देना। नहीं लेकर जाओ लेकर जाओ, तुमको मालिक बना दिया। जब वो दो चार कदम गए होंगे, हमारे नबी ने बुलाया, इधर आ। वो आए, कहा क्या हुआ अल्लाह के रसूल? कहा पूछते नहीं हो कि अल्लाह ने क्यों दिया, ये तो पूछो। रात को नहरे आ गई, अभी सोने का टुकड़ा हाथ में, कि अल्लाह ने क्यों दिया ये तो पूछो। तो वो कहने लगे अल्लाह के रसूल हिम्मत नहीं हुई आपके सामने पूछने की, आप ही बता दो ना क्यों हुआ। हमारे नबी ने फरमाया जो मोहब्बत तुम मुझसे करते हो, सुनना, जो मोहब्बत तुम तुम्हारी बीवी तुम्हारे बच्चे मुझसे करते हैं, फिर हमारे नबी ने फरमाया कयामत तक कोई भी जो मोहब्बत तुम करते हो मुझसे मोहब्बत करे, अल्लाह बेहिसाब हलाल बरकत वाली बगैर बगैर कोई मुश्किली के अल्लाह रोजी के दरवाजे उसके घर खोल देगा। जो मोहब्बत करे अल्लाह उसके लिए रोजी के दरवाजे, मैंने बोलो ना रोजी के दरवाजे। लेकिन मेरे प्यारों मोहब्बत किसको कहते हैं वो समझ में ही नहीं आया ना। मोहब्बत का क्या मतलब है? मोहब्बत का क्या मतलब है? ये चेहरे पे दाढ़ी नहीं मोहब्बत, ये हमारे जवान जवान वो जीन्स पहनते हैं। आपने देखा अलमास बेटा जीन्स देखा कैसी, अरे ऐसी ऐसी जीन्स पहनते मौना सीरत, पूरा घुटना फटा हुआ फटा हुआ। पहले तो मेरे को ऐसा लगा कि फटी हुई जीन्स पहनता गरीब का लड़का होगा, बाद में पता चला कि स्टाइल है। हाँ, और आराम से यहाँ बैठेगा, रात को 12-1 बजे बैठेगा, हाथ में सिगरेट होगी, वो जीन्स फटी फटी होगी। वो बेचारे पुराने माँ बाप तो कहते हैं कि मेरा बेटा छितरा गया, 2000 रुपया दिया ने फटी हुई सामान लेकर आ गया। सही कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ मेरे प्यारा? नहीं नहीं मुझे बताओ, आज एक बात पर मैं बात ख़त्म करता हूँ। सब बोलो करेंगे, बोलो करेंगे इंशाल्लाह। और मैं सही कहता हूँ कि हम जिनका नाम इस महीने में लेते हैं, बोलो कौन, आलिम है रब्बानी फैदे सुभानी गौस पाक, बोलो शेख अब्दुल कादिर, उनके फतवे सुनाना चाहता हूँ। मेरे नहीं, शायद मेरा फतवा होता तो मेरे को यहाँ अभी बयान में है नूर भाई धक्का मार के मेरे को निकालता यहाँ से कि ये कारी साहब ऐसा सब बोलता है यहाँ पर। मैं डायरेक्ट हवाला दे रहा हूँ उनकी किताब बशाइरुल खैरात, उस किताब में उनके जो फतवे हैं वो मैं आपके सामने खोल के रखना चाहता हूँ। लेकिन फिर एक मरतबा हमको कोरोना से बचना है, बोलो बचना है ना सबको इंशाल्लाह। बाकी मौत और ज़िंदगी अल्लाह के हाथ में, लेकिन जो हमारे दिल में घबराहट है मरने की, जो घबराहट है, या हमारे घर में पैसे नहीं है, या हमारे घर में यूँ कहो कि हर तरह के हालात आ रहे, झगड़े हो रहे हैं, सबका वैक्सीन, लोग कहते कोरोना का वैक्सीन नहीं निकला, मैं कहता हूँ कोरोना का वैक्सीन है और वो है 5 वक्त की नमाज। मैंने पूरा मजमा बोले ना कितने वक्त की नमाज। हाँ मैं आपको सुनाऊँ, बहुत प्यारी बात है। जावेद भाई नाम है तुम्हारा, तुम्हारी दावत पर मैं आया यहाँ पे, तो तेरे को भी इतने ज़माने के बाद याद आई मेरी। हाँ नूर भाई खाना तुम्हारे घर पर, बहुत लोग आएंगे खाने। असल में मेरे साथ में मौना काफिला जुड़ जाता है, मैं तो अकेला निकलता हूँ, लेकिन मेहमान आते जाते कभी 20-25, तो सब हैरान हो जाते हैं। कारी साहब को बयान रखने का मतलब 25 आदमी को खाना खिलाने का। ये नूर भाई ने चौखे शब्दों में कहा कि मेरे घर नहीं होगा। ये देखो बैठा है मेरा बहुत पुराना दोस्त है, बस हमारी दोस्ती पक्की कब हो जाएगी, जब उसके चेहरे पर भी दाढ़ी ने मेरे चेहरे पर भी दाढ़ी भाई। अरे नूर भाई, ओ नूर भाई जरा ऊपर तो देखो, यहाँ बीवी का मामला थोड़ी, वो घड़ी वड़ी बदलने का मामला कुछ भी नहीं है यहाँ पर।
अल्लाह हम सबको अच्छा रखे। लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं, बहुत पते की बात, हमारे नबी बैठे हैं, सहाबा किराम का मजमा बैठा है, सहाबा किराम का मजमा बैठे, सुनने जैसी बातें हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसे नज़र पड़ी तो हज़रत अबू हुरैरा ऐसे बैठे, ऐसे ऐसे ऐसे, यानी मतलब पेट दर्द हो रहा है, मतलब पेट है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझ गए, कहा अबू हुरैरा क्या हुआ? तो वहीं से कहते हैं, अल्लाह के रसूल बहुत दर्द, उठ भी नहीं पाता, अल्लाह के बहुत पेट में दर्द होता। हमारे नबी ने फरमाया, आओ आओ इधर आओ, मैं पेट के दर्द की दवा बता रहा हूँ, आओ। हजरत अबू हुरैरा बड़ी मुश्किल से पेट पकड़ के उठे, अल्लाह के रसूल पाक सासन के पास बैठे। सारे सहाबा किराम खुश हो गए कि पेट में दर्द होवे तो कौन सी दवा आज हमारे नबी अपनी जुबान मुबारक से इरशाद फरमाएंगे। सारे सहाबा भी आ गए करीब में। हजरत अबू हुरैरा ने कहा, अल्लाह के रसूल बहुत दर्द होता, बर्दाश्त नहीं होता। हमारे नबी ने फरमाया, जाओ वजू कर लो। हजरत अबू हुरैरा, अल्लाह के रसूल बहुत दर्द, का वजू कर लो। हजरत अबू हुरैरा पेट पकड़ कर गए, वजू करके आए, कहा चलो दो रकात नमाज पढ़ो, पढ़ो दो रकात नमाज पढ़ो, नमाज का कोई वक्त नहीं है, नफल नमाज पढ़ो। हजरत अबू हुरैरा फरमाते, मेरे अल्लाह की कसम, मैंने अल्लाह अकबर कहा, नीयत बांधी, पेट का दर्द खत्म हो गया। कहते सलाम फेरने के बाद मैं अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, मैंने कहा अल्लाह के रसूल, ये तो बहुत प्यारी दवा है कि पेट का दर्द खत्म हो गया। हमारे नबी ने फरमाया, बेशक नमाज में रहमत है, मगफिरत है, और जो बीमारी की शिफा ना मिलती हो, जहां मेडिकल फेल होता है, वहां नमाज अपना काम शुरू कर देती है। तो जब नफल नमाज में इतना पावर है, तो हमारी कौन सी नमाज पढ़ेंगे? बोलो पढ़ेंगे इंशाल्लाह, मेरे साथ में बोलो ना, पढ़ेंगे इंशाल्लाह। और मैं जो फतवा सुना रहा हूँ उसके बाद तो पढ़ेंगे इंशाल्लाह। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया, कोई जानबूझकर नमाज छोड़े, बैठे होंगे यहाँ पर शायद, जानबूझकर बोलो नमाज छोड़े, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने 3 फतवे, एक नहीं, कितने फतवे दिए? मैंने आवाज़ नहीं आ रही पीछे वालों के, बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही, बोलो कितने फतवे दिए? 3। पहला फतवा, उन्हीं के अल्फाज, उनका फतवा, मन तरक सलात मुतअम्मिदन वलौ वाहिदन ला युसल्ला अलैह। पहला फतवा, ए लोगों सुनो, शेख अब्दुल कादिर चिलानी गौस पाक फरमाते, जो जानबूझकर एक ओनली वन, जो जानबूझकर एक फर्ज नमाज छोड़े, कहते ला युसल्ला अलैह। शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते, अगर मेरा बस चले, उसके जनाजे की नमाज भी नहीं पढ़ाऊंगा। वो मर जावे, बोलो वो मर जावे, तो उसके जनाजे की, तो किसी ने आकर कहा, हजरत वो तो मर गया, अब तो जनाजे की नमाज पढ़ा दो। कहा मर गया है, उसके लाश पर अल्लाह की लानत उतरती है, कहीं छींटे हमारे ऊपर ना आ जावे। देखो बहुत भारी फतवा, आज का इमाम सब देवे, नौकरी जावे, लेकिन शेख अब्दुल कादिर जिलानी का फतवा। ये तो पहला फतवा मैंने आपको सुनाया। दूसरा फतवा, शेख अब्दुल कादिर जिलानी का महीना है, उनका फतवा है, मन तरक सलात मुतअम्मिदन वलौ वाहिदा ला युदफनु फी मकाबिरिल मुस्लिमीन। पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, जो जानबूझकर एक नमाज, कितनी, एक फर्ज नमाज छोड़े, वो जब मर जावे तो मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन न होने दे, कपड़े में लपेट कर किसी नाले में फेंक दे। कितने फतवे हो गए? और आखिरी फतवा, बहुत ही अजब फतवा, क्या फरमाया? मन तरक सलात मुतअम्मिदन वलौ वाहिदा लैस लहू फिल इस्लाम नसीब। फरमाया, जो जानबूझकर एक फर्ज नमाज छोड़े, फरमाने वाले भी आलिम रब्बानी फैज़े सुभानी गौस पाक कुतुबुल अक्ताब शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते, जानबूझकर कितनी, एक फर्ज नमाज छोड़े। तीसरा फतवा क्या है? लैस लहू फिल इस्लाम नसीब, वो इस्लाम की हालत में दुनिया से गया ही नहीं, इस्लाम से, मजहब इस्लाम से उसका कोई सरोकार, कोई ताल्लुक नहीं है। मेरे प्यारो, ये तो अच्छा, मेरे को ये बताओ, शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने इतने भारी भरकम 3 फतवे ऐसे ही दे दिए? नहीं, ऐसा ही दिल में आया लिख दिए? कितना कुरान पढ़ा होगा, कितनी हदीसें पढ़ी होगी, कितना मुताला किया होगा? यानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, मैंने इतना मुताला किया, इतना मुताला किया, वो भी एक पूरा चैप्टर है, अभी टाइम नहीं है। इतना फरमाते, मैंने इतना मुताला किया, ए अल्लाह की कसम, कोई भी मुझे कोई सवाल पूछेगा, मैं कुरान पाक से उसका जवाब अता कर दूंगा। कितना पढ़ा होगा कुरान पाक को, अहदीस नबविया को, उनके ये फतवे हैं, और हम नमाज पे नमाज छोड़े जाते हैं। इसलिए मेरे प्यारों, देखो बात ख़त्म कर रहा हूँ, आज पूरा मजमा, ये जितना पूरा मजमा बैठा है, आप खुद भी
अपने घर पर भी, अपने बच्चों को भी, और खास करके मेरे जवानों। मैं ये तो नहीं कह सकता कि मोबाइल बंद कर दे, क्योंकि मुझे मालूम है मेरा कहना बेकार होगा। इतना ज़रूर कहता हूँ मोबाइल कम कर दे, करेंगे कम करेंगे इंशाअल्लाह। और दूसरी बात देखो, ये जो फतवे सुने हैं, अगर हमारा ईमान मोया है यानी मर गया है तब तो कोई उठाने वाला नहीं, लेकिन अगर सोया है ईमान तो आज जगा दो। और अल्लाह रसूल और शेख अब्दुल कादिर जिलानी और वलियों का वास्ता, सबको वास्ता देकर कहो अल्लाह आज मैं जुमा में पक्की सच्ची तौबा करता, मैंने बहुत नमाजें छोड़ी, मगर इंशाअल्लाह आज की शाम, मौत की शाम हमारी नमाज कज़ा नहीं होगी इंशाअल्लाह। कुछ दिन हालात आएंगे, फिर छप्पर फाड़ के अल्लाह रोज़ी देगा, दिल में सुकून देगा, इत्मीनान देगा, आराम से घूमते रहो। क्योंकि अल्लाह लॉकडाउन का मोहताज नहीं है, अल्लाह ये कोरोना का मोहताज नहीं है। अल्लाह तबारक व ताला फरमाते तू मेरा बन गया, मैं अच्छे दिन तुझे बताऊँगा, अच्छी रातें बताऊँगा, आखिरत में जन्नत का फैसला करूँगा। लेकिन शर्त है जो मैंने आपको कहा, आज पहला काम बोलो पाँच वक्त की, कौन कौन तैयार है? सब तैयार है इंशाअल्लाह, बोलो ना तैयार है इंशाअल्लाह। और एक बात कसम खाकर बोलो, नमाजी जन्नती, बोलो नमाजी। अल्लाह ने फरमाया वल्लदीन हुम अला सलातिहिम युहाफिज़ून उलाइक फी जन्नतिम मुकरमून। अल्लाह फरमाते मेरे बंदे बंदिया पांच वक्त नमाज की पाबंदी कर ले, हम जमीन पे नमाज नमाज की पाबंदी करते जाएंगे, अल्लाह जन्नत के फैसले करते जाएगा। तो मेरे प्यारो, आज का ये मजमा बड़ा प्यारा मजमा, हम बहुत जमाने के बाद यहाँ पर आए। अल्लाह हमारे जावेद भाई को, मौना सिराज साहब को, मौना हुज़ैफ़ा साहब को, और भी जितने उलमा किराम यहाँ पर आए, हमारे नूर भाई को, अल्लाह सब ने जो मेहनत की और यहाँ पर आकर हमने अल्लाह रसूल की बात की, अल्लाह इसके बदले में हम सबको जहन्नम से बचा ले, वे बोलो आमीन। अल्लाह सबकी उम्रों में बरकत अता फरमावे, और अल्लाह ऑल ओवर इंडिया सबके हालात को अच्छे करे, पूरी दुनिया के हालात को अच्छे करे। अल्लाह हम में, गैरों में, सबको अल्लाह इस वबा से हिफाजत फरमाए, बोलो आमीन या रब्बल आलमीन। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। भाई क्या करना था, कुछ पर्ची लेकर आए थे, मेरे पास एक पर्ची है, हाँ, कुछ मरहूमिन मरहूमात है, भाई सब आमीन कहते जाना, ये सब मरहूमिन और मरहूमात के नाम है। एक बीबी भाई है, एक याकूब भाई है, एक जरीना भाई है, एक असमा भाई है, एक आयशा